हालेलुया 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 हालेलुया। No one can serve for the two masters. Either you will be hate one or love the other, or you will be devoted with the one and despised with the other. You can't serve for the both God and the money. जैसे यहाँ लिखा है, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता है, क्योंकि वह एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुच्छ जानेगा। तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। The Bible clearly says, परमेश्वर का वचन बिल्कुल साफ रीति से कहता है, No man can serve for the two masters. कोई भी व्यक्ति दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता है। Can a family for serve for the two families? क्या आप एक परिवार के साथ रहते हो, दो परिवारों को सर्व करते हैं? Your family want to live for their own family. आप जिस परिवार में रहते हैं उसी परिवार को देखते हैं। If you live for another family, अगर आप दूसरे परिवार में रहते हैं, How your family will live? तो आपके परिवार के साथ कौन रहेगा? You cannot serve for the two families. आप दो परिवारों की देखरेख नहीं कर सकते। You want to live for your family. आपको अपने परिवार के साथ रहना है। You want to live for your children. आपको अपने अपने बच्चों के लिए रहना है। You want to live for your husband. आपको चाहिए कि आपको अपने पति के साथ रहना। You want to live for your wife. अपनी पत्नी के साथ रहना। That's why God gave the family. इसीलिए तो परमेश्वर ने हमें परिवार दिया है। We cannot go for the two places. हम दो जगह में नहीं जा सकते। In one time you cannot go for the two places. समय में दो जगह में हम नहीं जा सकते। Where you want to go? अगर हम जाते हैं, you want to go to that place only. आप जाएंगे तो केवल एक उसी जगह में। If you go in another way, अगर आप दूसरे रास्ते में, how can you go in the right way in your life? तो आप कैसे सही रास्ते में जा पाएंगे? Today so much of people traveling like that way in their life. आज बहुत सारे लोग इस तरह के यात्राओं को कर रहे हैं। They want to go in the right way. वो चाहते हैं कि सही रास्ते में जाएं। The family want to go in the right way. एक परिवार एक अच्छे रास्ते में, but they are going in the wrong way and the right way. Two types of the things are they are living in their life. और वो सही और गलत रास्ते दोनों में चल रहे, दोनों चीजें उनके लाइफ में चल रही। My dear brothers and sisters, भाई और बहनों, you want to live a goodful life. आपको एक अच्छा जीवन जीना चाहिए। You want to live a goodful life. आपको एक अच्छा जीवन जीना चाहिए। That's why God gave the life. इसीलिए परमेश्वर ने ये जीवन दिया है। A man cannot live in a sinful life and the holiness life. एक व्यक्ति एक समय में पाप में जीवन और अच्छा जीवन नहीं। If a man living in a sinful life and a goodful life, अगर इंसान पाप में जीवन और सही जीवन जीता है, can he able to go to the heaven? क्या वो स्वर्ग में जाएगा? He cannot able to go. वो नहीं जा सकता। If he live in the good life, then only he can able to go to the heaven. अगर अच्छा जीवन जिएंगे तभी तो स्वर्ग में जाएंगे। My brothers and sisters, मेरे भाई और बहनों, we want to live a good life. हमें एक अच्छा जीवन जीना है। Do not live in the wrongful life. आप गलत जीवन ना जिए। Our family want to go in the right way. हम चाहते हैं हमारा परिवार एक अच्छे रास्ते में चले। Not in the wrong way. गलत रास्ते में नहीं। If your family go in the wrong way, अगर आपका परिवार गलत रास्ते में चलता है, What will happen to your family? तो क्या होगा आपके परिवार? For an example, एक उदाहरण दे रहे हैं। Husband was addicted for alcohol. जैसे पति एक शराब में पीता है। Son was addicted for the illegal things. और जो बेटा है वो भी अन्य फालतू की चीजों में घुसा है। Is that a family? क्या ये परिवार है? Is a good family? क्या ये अच्छा परिवार? Is not a good family? ये अच्छा परिवार नहीं। A good family want to live like a God. एक अच्छा परिवार का जीवन वैसा जीना चाहिए जैसे परमेश्वर चाहता है। That's why God gave the family. इसीलिए तो परमेश्वर ने हमको परिवार But दिया। More times, पर बहुत समय we are not obeying to the God. बहुत समय हम परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मानते। Dear brothers and sisters, मेरे भाई और बहनों, we want to keep one thing in our life. हमें चाहिए कि एक चीज हम अपने अंदर रखें। How is our family? हमारा परिवार कैसे है? How your family is going on the way? हमारा परिवार किस तरफ जा रहा है? Your family is going the right way or the wrong way? या आपका परिवार सही दिशा में जा रहा है या गलत दिशा में? In which way your family is going on? किस तरफ आपका परिवार जा रहा है? We want to see that one. हमें उस चीज को देखना है। Suppose your family is going in the wrong way. सोचिए कि आपका परिवार एक गलत रास्ते में जा रहा है। Can you come to the heaven? क्या वो स्वर्ग जाएगा? Can you come to the heaven? क्या वो स्वर्ग जाएगा? One sin is a sin only. एक पाप पाप ही है। Ten sin is a sin only. अगर दस पाप है वो भी पाप ही है। Sin have a no differentiation. पाप में कोई समानता या असमानता नहीं, डिफरेंस नहीं है। We are thinking that,
और हम सोचते हैं आई डू ओनली वन सिन, हम सोचते कि मैं एक ही पाप कर रहा हूँ, नो प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट दोस पीपल आर डूइंग लॉट ऑफ सिन, वो लोग बहुत सारे पाप कर रहे हैं, सो दैट इज अ सिन, क्या वो, हम सोचते कि वो पाप है, वो वी आर थिंकिंग लाइक दैट, हम इस तरह से सोचते, नो माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, मेरे भाइयों ऐसा नहीं है, वन सिन इज अ सिन ओनली, एक पाप भी पाप है, टेन सिन इज अ सिन ओनली, जो 10 पाप करते वो भी पाप, फॉर एन एग्जांपल, एक उदाहरण है, यू कैन टेक ए वन कप ऑफ वाटर, आप एक गिलास में पानी लेते हैं, कैन यू पुट अ पॉइजन इन दैट वाटर, वन ड्रॉप ऑफ पॉइजन, क्या आप एक, जब आप उसमें एक बूंद जहर डालते हैं, कैन यू ड्रिंक दैट वाटर, क्या आप पीते उस पानी को, यू नॉट ड्रिंक दैट वन, आप नहीं पीते, ओनली वन ड्रॉप पॉइजन ओनली, केवल एक बूंद ही तो डाला है, इन दैट वाटर, उस पानी में, विल यू ड्रिंक, क्या आप पीते, द सेम थिंग, क्या पियोगे, यही सेम बात, द सेम थिंग, यही बात, वन सिन इज कमिंग इनसाइड ऑफ योर लाइफ, जब एक पाप आपके जीवन में आता that है, टोटली डैमेज योर लाइफ, वो पूरे आपके जीवन को खराब कर देगा, टुडे आज इन आवर इंडिया, हमारे भारत में, सो मच ऑफ फैमिलीज वॉज डिस्ट्रॉयड, बहुत सारे परिवार इस तरह से खत्म हो रहे हैं, सो मेनी फैमिलीज फेल डाउन इन द सिन, बहुत सारे परिवार इस तरह से पाप में गिर रहे हैं, सो मच ऑफ फैमिली वॉज सेपरेटेड, बहुत सारे परिवार इस कारण से अलग हो रहे हैं, हाउ मेनी फैमिलीज वॉज सेपरेटेड, बहुत कितने परिवार अलग हो गए, हस्बैंड वाज लिविंग इन डिफरेंट एरिया, पति कहीं दूसरी जगह रह रहा है, वाइफ वाज लिविंग इन अ डिफरेंट एरिया, कहीं दूसरी जगह रह रही है, द हस्बैंड एंड वाइफ वाज सेपरेटेड, पति और पत्नी अलग है, टुडे द डेविल वाज डिस्ट्रॉइंग द फैमिली, आज शैतान ने पूरी तरह से खत्म कर दिया, बिकॉज द डेविल डिड नॉट हैव द फैमिली, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है इस परिवारों को, डेविल डिड नॉट हैव द फैमिली, शैतान नहीं चाहता है परिवार, डेविल वाज डिस्ट्रॉइंग अ लॉट ऑफ फैमिलीज टुडे इन आवर इंडिया, शैतान आज बहुत सारे परिवारों को खत्म कर रहा है, बिकॉज डेविल did not like the family, क्योंकि शैतान नहीं चाहता है परिवार को, the devil want to destroy the family, शैतान परिवार को खत्म कर रहा है, today so much of families was destroyed by the devil, आज बहुत सारे परिवार शैतान के द्वारा, no peace in their family, उनके परिवार में कोई शांति नहीं, there is no happiness in the family, उनके परिवार में कोई भी शांति नहीं, there is no understanding in their family, कोई समझ नहीं है, there is not a good relationship in that family, अच्छा संबंध नहीं है, there is no happiness in that family, कोई खुशियां नहीं है उनके परिवार में, lot of problem facing through the family, बहुत सारे कठिनाइयों को वो झेल रहे हैं, the devil was bringing lot of problem inside of the family, अंधकार बहुत सारे कठिनाई और परेशानी, the devil is bringing lot of problem inside of the family, बहुत सारे कठिनाई परेशानी को लेकर, my dear brothers and sisters, मेरे भाई और see the Jesus, यीशु को देखिए, see the Jesus, यीशु को देखिए, do not see anything from your life, इधर उधर ना औरों को ना देखिए, if you see anything अगर आप इधर उधर देखते, you will fell down in your life, आप अपने जीवन में गिरोगे, today so many families are fell down, आज बहुत सारे परिवार इसीलिए गिर रहे हैं, because they not seeing the God, क्योंकि वो परमेश्वर को नहीं देख रहे, they not obeying to the God, वो परमेश्वर की आज्ञा नहीं मानते, they not living for the God, वो यीशु की तरह नहीं जी रहे, because the family was fell down in the sinful life, क्योंकि परिवार इसलिए गिर रहा है क्योंकि वो पाप में जीवन जी रहे हैं, what about your family, आपके परिवार में, how is your family, आपके परिवार में कैसे, how your family is living, आपका परिवार कैसे जीवन, are you seeing the God every day in your family, क्या आपका परिवार हर दिन यीशु को देखता है, are you seeing the real God every day in your family, क्या आपका परिवार हर दिन यीशु मसीह को देखता है, are you speaking with the God every day in your family, हर दिन क्या आपका परिवार यीशु मसीह से बात करता है, do you have the family prayer in your family, क्या आपके बीच में हर दिन एक परिवार की सभा या परिवार की प्रार्थना होती है, you are reading the Bible every day in your family, या आप परिवार के बीच में हर दिन वचन पढ़ते हैं, how is your family, हमारा परिवार कैसा है, we want to think about that one, हमें उसके बारे में सोचना, if your not family is not going to change to the God, अगर आपके जीवन में कोई बदलाव, आपके परिवार में बदलाव नहीं आ रहे, then how can you can see the God in your life, तो कैसे हम परमेश्वर को पा सकते हैं, how can you see the miracle in your life, कैसे हम परमेश्वर के आश्चर्यक्रम को देख सकते हैं, how many days our family will live like this, जितने बहुत सारे दिन जब हम ऐसे रह रहे अपने परिवार में, how many days our family will live like this, इस तरह से हम कितने दिन अपने परिवार के साथ जी सकते, when our family is going to change, जब मेरा परिवार बदलाव की ओर जाएगा, my dear brothers and sisters, मेरे भाई और बहनों, Jesus loves the family, क्योंकि यीशु मसीह हमारे परिवार को प्यार, God loves the family, यीशु मसीह परिवार को प्यार करते हैं, your family should not broke in any condition, आपका परिवार किसी भी स्थिति में नहीं टूटना चाहिए, your family want to live for the God, आपका परिवार यीशु मसीह के साथ, your family want to serve for the God, आपका परिवार यीशु मसीह की
सेवा में the presence of the God want to stay upon in your family. यीशु मसीह की उपस्थिति आपके ऊपर आपके परिवार में होनी चाहिए. The anointing of the God want to stay upon your family. परमेश्वर का अभिषेक आपके ऊपर ठहरना चाहिए. The gloriness of the God want to stay upon your family. परमेश्वर की महिमा आपके परिवार के ऊपर ठहरनी चाहिए. The grace of the God want to stay upon your family. परमेश्वर का अनुग्रह आपके परिवार के ऊपर ठहरा होना चाहिए. The power of the God want to stay upon in your family. परमेश्वर का बल आपके परिवार के ऊपर होना चाहिए. The God's strength want to stand inside of your family. परमेश्वर की सामर्थ आपके परिवार में होना चाहिए. Today you need the Jesus inside of your family. आप आज आपको यीशु मसीह की जरूरत है अपने परिवार के अंदर. Without the Jesus, बिना यीशु मसीह के, if your family is living like that way, अगर इस तरह से परिवार जी रहा है, you cannot see the God inside of your family. आप यीशु मसीह को अपने जीवन के अंदर नहीं देख सकते. Because the devil want to destroy your the family. क्योंकि अंधकार इस परिवार को खत्म करना चाहता है. Do not give your family in the hands of the devil. आप अपने परिवार को अंधकार के हाथों में ना दे. Your family wants in the hands of the Jesus. आपके परिवार को यीशु के हाथों में देना है.